So in previous class we have seen specialization and generalization. So today we will talk about one more extended feature that is that has been added in ER diagram later. So that is aggregation. So let me tell you why we need aggregation. So actually your ER model that we have already studied is having one limitation. The limitation is that it cannot provide a relationship between two relationships. You cannot represent connection between two relationships actually. So you can say that this is one drawback of your ER model. Okay. Now question arises, is there actually any case where you will require to represent connection between two relationships? So I'm going to give you one example so that you will be able to understand why we need to represent relationship between two relationships. Okay, so let's assume somebody is having their mic on, so please mute it. Okay. So I think you are able to see this diagram. So you can see that here you have just focus on this part. You have three entity sets. Let's say you have instructor, then you have some students that are doing research or some that are working on some projects. Okay, so we are taking actually university example where you might have seen that there are students that do certain projects under a set of faculties, you know? So assume that there is a relationship between instructor, student and project. Okay, so there may be some students that are working under some instructor on some projects. So you need to represent these relationship. So relationships among these three entity sets can be represented with the help of a relationship. Let's call it project guide. So you can see that this is a ternary relationship. Project guide is a ternary relationship. Okay. Now, if you remember how we will create this table. So in order to create this table, table of this relationship, you need to have ID of instructor, you need to have student ID, and you also require project ID. So in this way you can represent this relationship. Now let's assume that there may be one more possibility, that this relationship instructor, project and student is evaluated. You might have seen that in a university or in an institute, the students who are doing projects, so their project work is evaluated. That evaluation may be done in a monthly fashion, or it may be done quarterly, or it may be done maybe like half yearly or annually. Okay, so it depends the policy of the university, how they are evaluating their projects. Sometimes it may be that within 15 days a project is being evaluated, and then a grade is given to that student, maybe pass or fail or something like that, or excellent, average, good, something like that. And on the basis of that result, the scholarship is released to the student. Okay, so a lot of institutes or universities have such kind of mechanism. Okay, so now what I'm trying to say is that now this relationship project guide, that means a relationship among three entities, that is instructor, student and project, is evaluated. Okay, so now you might think of that since you want to represent evaluation as an entity, that means since you are representing evaluation as entity, or you may want to have that evaluation should be represented as an entity set. Why? Aap pehle jante, I have already told you that if you want to represent more information about some data or some thing, you should represent that thing as an entity set.
है ना? इफ यू विल रिप्रेजेंट दैट एज एन एट्रीब्यूट, यू विल नॉट बी एबल टू रिकॉर्ड सफिशियंट इन्फॉर्मेशन. ओके, ओनली वन टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन यू विल बी एबल टू रिकॉर्ड. सो सिंस द एवेल्युएशन इज बींग डन एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट एवेल्युएशन सम स्कॉलरशिप इज बींग रिलीज, सो यू माइट हैव सर्टेन एट्रीब्यूट्स ऑफ द एवेल्युएशन लाइक एवेल्युएशन डेट, एवेल्युएशन टाइम, मे बी द रिजल्ट ऑफ एवेल्युएशन, है ना, एंड सो ऑन. सो दैट मीन्स यू वॉन्ट टू रिकॉर्ड मल्टीपल इन्फॉर्मेशन और मल्टीपल वैल्यूज रिलेटेड टू इवेल्युएशन. ओके, सो इट इज बेटर टू रिप्रेजेंट दिस एज ए एंटिटी सेट. ओके, नाउ सपोज दैट यू रिप्रेजेंट द रिलेशनशिप एज एन एंटिटी सेट. सो नाउ यू नीड टू क्रिएट ए रिलेशनशिप दैट विल हैव द रिलेशन दैट विल एसोसिएट ऑल दीज फोर एंटिटी सेट्स. सो दैट मीन्स दिस इज ए क्वार्टरनरी रिलेशनशिप. ओके, बिकॉज इंस्ट्रक्टर, स्टूडेंट एंड प्रोजेक्ट आर एसोसिएटेड विद इवेल्युएशन. बिकॉज ए स्टूडेंट इज इवेल्युएटेड हु इज वर्किंग इन सम अंडर सम इंस्ट्रक्टर ऑन सम प्रोजेक्ट. ओके, सो देयर इज ए क्वार्टरनरी रिलेशनशिप इवेल्युएशन फॉर. ओके, नाउ सपोज दैट यू रिप्रेजेंट दिस लाइक दैट. सो आपके पास अब नाउ यू हैव फोर एंटिटी सेट, टू रिलेशनशिप्स. नाउ इफ यू थिंक केयरफुली you will see that these two relationships are representing almost same thing. Kaise? If you will create a table for this evaluation for relationship, you will take IDs of all these three, primary key of all these three entities and also the primary key of this. So, and here you will see that you are having instructor ID, project ID, student ID in this table. Similarly, you are also having here instructor ID, project ID, student, and but one additional attribute, that is evaluation ID. Now you can see that both tables, the data of both tables of both these relationships are having some overlap. That means they are associated. Kya overlap hai? They are having replicated information, same. Instructor ID, project ID, student yahan bhi hai. और स्टूडेंट आई डी, प्रोजेक्ट आई डी और स्टूडेंट यहाँ भी है. इंस्ट्रक्टर आई डी, प्रोजेक्ट एंड स्टूडेंट आई डी यहाँ भी है. सो दे आर हैविंग ओवरलैपिंग इन्फॉर्मेशन. सो इट सीम्स नेचुरली कि हम इनको कंबाइंड क्यों ना कर दें. वाई शुड वी शुड नॉट कंबाइंड दिस इन दीज टू रिलेशनशिप्स. ओके, सो इन एग्जिस्टिंग मॉडल दैट वी हैव सीन टिल नाउ, टिल डेट, देर इज नो प्रोविजन ऑफ दिस काइंड. यू कैन नॉट एसोसिएटेड, यू कैन नॉट मर्ज टू रिलेशनशिप्स like that are having some overlap, or you cannot create any kind of relationship between them so that you can associate the data among them. And also one problem it is going to create is that it is having redundancy. Instructor ID, project and student is also here, and the all three information is also here. Now you might think of that if whatever is there it also is available in this relationship, so we should remove this relationship. One, you might suggest, आपका एक suggestion हो सकता है कि जब whatever project guide relationship में है वो यहाँ भी है evaluation form में, क्योंकि ये तीनों की ID यहाँ है जो कि यहाँ भी है. So क्यों ना हम इस entity set, इस relationship set को छोड़ देते हैं. Let's just drop it from our DI diagram. Now will it work? Answer is no. Why? Because there may be certain instructor, student and project relationships that are not being evaluated. Unko evaluate karne ki zarurat nahi hai, because there is no scholarship need to be released, or those projects does not come under the regulations where evaluation is required. It may be the possibility. जनरली फंडेड प्रोजेक्ट होते हैं जहाँ पर स्कॉलरशिप स्टूडेंट को देनी है. जनरली जो रिसर्च फंडेड प्रोजेक्ट है वहाँ पे स्कॉलरशिप रिलीज होती है, तो वहाँ इवेल्युएशन की जरूरत होती है. बट देर इज़ सम नॉन फंडेड प्रोजेक्ट और स्टूडेंट इज डूइंग सम PhD काइंड ऑफ थिंग और लेट्स से पोस्ट डॉक वेयर नो स्कॉलरशिप इज बीइंग नीड टू बी रिक्वायर्ड, देन देर मे बी द केसेस दैट देर आर सर्टेन रिलेशनशिप जिनके करस्पॉन्डिंग इवेल्युएशन नहीं है. सो अगर हम देखें यहाँ एवेल्युएशन नहीं है, तो हम उनको अगर ऐसी एंटिटी, ऐसी रिलेशनशिप्स को इस टेबल में रहने देंगे,
देन उसके करस्पॉन्डिंग देर इज नो इवेल्यूएशन, सो यू हैव टू इंसर्ट नल, इवेल्यूएशन आई डी में नल रखना पड़ेगा, एंड वी डू नॉट वॉन्ट टू इंसर्ट नल वैल्यूज देयर, सो दैट मीन्स दिस टेबल वी कैन नॉट रिमूव, दिस टेबल इज रिक्वायर्ड टू रिप्रेजेंट दिस काइंड ऑफ सिनेरियोज वेयर स्टूडेंट एंड प्रोजेक्ट अंडर सम इंस्ट्रक्टर दैट आर बींग एग्जीक्यूटेड आर नॉट रिक्वायर्ड टू बी इवेल्यूएटेड. Okay, so we cannot drop this relationship. Now, what is the solution then? हम इसे भी drop नहीं कर सकते because हम फिर evaluation को कैसे represent connect करेंगे इन तीनों के connection को evaluation से. So this relationship is also important required. So this is one problem that we need to deal with. So the solution to this problem is the aggregation. So in aggregation, what we actually do, we consider this as an entity set. Virtually we will consider all these stuffs, that means हम इसे एक entity set की तरह मान रहे हैं and then इनके बीच में connection establish करेंगे. Let me repeat again, we are going to consider these part as a entity set abstractly, not physically हम इसे contact, but abstract way में we are going to consider them as an entity set. और जब आप दो एंटिटी सेट हैं तो आराम से आप दो एंटिटी सेट के बीच में रिलेशनशिप इस्टेब्लिश कर सकते हैं. सो दिस इज हाउ योर डेटा विल लुक लाइक दिस वे. ओके, सो नाउ दिस इज एन एंटिटी सेट एंड दिस इज एन एंटिटी सेट. ओके, सो नाउ व्हाट वी विल डू, नाउ वी विल, सो नाउ यू माइट थिंक ऑफ दैट द दोज प्रोजेक्ट्स that are not having evaluation, they are not participating in this relationship simply. आपको मालूम है कि एक entity set के कुछ entities ऐसी हो सकती हैं जो दूसरे किसी relationship में participate ना करें. There is no issue. So now our problem is solved. We will assume that such students who are not being evaluated on some project under some faculty are not participating for in this relationship. So now no null value kind of things is required because their records will not come in this relationship. Okay, so now this is the solution, and this the combining entities with some relationship in this way is called aggregation. So why we are calling it aggregation, we have combined all these stuffs to form a entity set. Okay, now ye dhyan rakhna, ye jo entity set ka formation hai, this is just a जस्ट एब्स्ट्रैक्ट काइंड ऑफ थिंग. हमने रियली में कोई एंटिटी सेट नहीं बनाया है, आप देख सकते हैं देर इज नो एंटिटी सेट, आई वी हैव जस्ट पुट इन अ ब्रैकेट बट कोई एट्रीब्यूट्स और ये सब ये नहीं है. ओके, नाउ नाउ क्वेश्चन आ रहा है हाउ वी विल क्रिएट ए टेबल फॉर दिस. सो क्रिएट करने के लिए, टेबल क्रिएट करने के लिए, जैसे आप इंट के लिए एंटिटी सेट्स के लिए टेबल बनाते थे वैसे ही बनाना है, जैसे इसके लिए रिलेशनशिप के लिए टेबल बनाना था वैसे ही बनाना है. नाउ व्हाट अबाउट दिस टेबल एंड वट अबाउट दिस टेबल. सो इवेल्यूशन इज एंटिटी सेट, सो एंटिटी सेट के लिए जैसे टेबल बनाते हैं आप वैसे बना सकते हैं. नाउ इंपॉर्टेंट है दिस रिलेशनशिप, इसके लिए टेबल कैसे बनेगी. सो नाउ यू कैन थिंक ऑफ दिस रिलेशनशिप इज बिटवीन दिस एंटिटी सेट. सो इसमें आप जब एक रिलेशनशिप को लेते हैं तो दोनों साइड से की ले लेते हैं, तो इस पूरी स्ट्रक्चर में की कौन है, इंस्ट्रक्टर आई डी, प्रोजेक्ट आई डी एंड स्टूडेंट आई डी. ओके, सो आप इवेल्यूशन फॉर के लिए जो टेबल बनाएंगे तो उसमें लिखेंगे इंस्ट्रक्टर आई डी, प्रोजेक्ट आई डी एंड स्टूडेंट आई डी एंड इवेल्यूशन आई डी. डन, that's all. Okay, so this is the way we deal such kind of situation where two relationships are looking associated with each other. Okay, so aggregation may be required in some scenarios, but it is not frequently required. So you will not see a lot of examples related to aggregation, very few examples you will see. Okay, one example I have explained you. ओके, हाँ देखिए, एक टेबल इंस्ट्रक्टर एंटिटी सेट की बनेगी, यू विल क्रिएट वन टेबल फॉर दिस वन, यू विल क्रिएट वन टेबल फॉर दिस वन, यू विल क्रिएट वन टेबल फॉर स्टूडेंट. ठीक है, स्टूडेंट के लिए, इंस्ट्रक्टर के लिए, प्रोजेक्ट के लिए टेबल्स बनेंगे, एंटिटी सेट्स हैं बिकॉज दे आर एंटिटी सेट्स. सिमिलरली इवेल्यूशन इज और एंटिटी सेट, सो इसके लिए भी टेबल बनेगी. नाउ आपको देखना ये दो रिलेशनशिप्स हैं, इनके लिए टेबल कैसे बनने वाली है, जस्ट सिंपली.
सो टेबल जैसे मैं यहाँ बता रहा था ना वैसे ही बनने वाली है, लेकिन अब यहाँ पर डिजाइन में डिफरेंस क्या हो गया, हम कनेक्शन इन तीनों के पेयर से दिखा रहे हैं कंबाइंड करके। सो नाउ यू विल हैव प्रोजेक्ट गाइड टेबल आप बनाएंगे तो उसमें तीन एट्रीब्यूट्स होंगे, इंस्ट्रक्टर की आईडी, प्रोजेक्ट आईडी एंड स्टूडेंट आईडी। सो लेट मी राइट देयर। सो इन दिस केस यू विल हैव ए टेबल, लेट्स से प्रोजेक्ट गाइड, आई थिंक रिलेशंस का शिप का नाम यही था ना, लेट मी कंफर्म, प्रोजेक्ट गाइड। ओके, आर यू एबल टू सी, आई एम राइटिंग समथिंग। ओके, सो लेट मी रीशेयर इट विद यू, आई हैव नॉट शेयर्ड माई इंटायर स्क्रीन एक्चुअली। ओके, नाउ आर यू एबल टू सी। ओके, सो वी विल हैव ए टेबल फॉर प्रोजेक्ट अंडर स्कोर गाइड, सो आई हैव रिटन फुल वर्ड, सो लेट मी चेंज इट, प्रोजेक्ट अंडर स्कोर गाइड। सो दिस इज़ वन टेबल फॉर रिलेशनशिप। सो इन दिस टेबल यू विल हैव लेट्स से INST ID, इट इज़ सपोज इंस्ट्रक्टर आईडी, देन STUD अंडर स्कोर आईडी एंड देन प्रोजेक्ट अंडर स्कोर आईडी। एंड हियर आई एम अज्यूमिंग दैट दीज आर, दिस इज द की ऑफ प्राइमरी की ऑफ इंस्ट्रक्टर टेबल, दिस इज द प्राइमरी की ऑफ स्टूडेंट टेबल एंड दिस इज द प्राइमरी की ऑफ प्रोजेक्ट टेबल। ओके, सो नाउ ऑल दीज थ्री विल वर्क एज ए की फॉर दिस रिलेशनशिप। एंड नाउ यू ऑल्सो नीड टू क्रिएट अ टेबल फॉर दिस रिलेशनशिप एवेल्यूएशन फॉर फॉर। सो यू विल हैव अ टेबल एवेल्यूएशन फॉर, जिसमें वन मिनट, स्टूडेंट आईडी, प्रोजेक्ट आईडी एंड इवेल्युएशन आईडी। ओके, नाउ दिस इन द सेम वे द थिंग्स विल वर्क। ठीक है, सो दिस इज द टेब, दीज आर द सेट ऑफ टेबल्स दैट यू विल हैव फॉर एग्रीगेशन। ओके, सो लेट मी नाउ लेट मी डिस्कस वन मोर एक्सरसाइज विद यू। आई थिंक हो सकता है आपने बनाया, हाँ यस, आई वॉज सेइंग दैट देर यू कैन सी वट इज द डिफरेंस देयर। इन केस ऑफ एवेल्यूएशन फोर आपको ये चारों पेयर्स रखने हैं, ठीक है। टेबल्स में वही चीजें आ रही थी, लेकिन आप यहाँ लॉजिकली देखिए कि जब आप ये टेबल बना रहे हैं देन यू आर फोर्स्ड टू प्रोवाइड एंट्री ऑफ द रिकॉर्ड्स हियर, दोज आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ रिलेशनशिप, सॉरी एनी काइंड ऑफ इवेल्यूएशन, बिकॉज दिस इज अ रिलेशनशिप दैट इज हैविंग फोर एंटिटी सेट्स, एसोसिएटिंग एंटिटी सेट्स। तो आप देख रहे हैं कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे जिनका कोई इवेल्यूएशन नहीं हो रहा है, वहाँ पर उनके रिकॉर्ड्स आएंगे यहाँ, लेकिन इवेल्यूएशन नहीं है तो आपको नल वैल्यू रखना पड़ेगी उसके करस्पॉन्डिंग। नाउ यहाँ पर डिफरेंस क्या हो गया, जैसे मैंने कहा कि अब यहाँ पार्टिसिपेशन जो है, जब आप इसे एंटिटी सेट मान लेते हैं तो इन केस ऑफ एंटिटी सेट व्हाट हैपेंस, पार्टिसिपेशन ऑफ एन एंटिटी इन दिस एंटिटी सेट मे बी पार्शियल, है ना। सो इवेल्यूएशन फोर में अब केवल वही रिकॉर्ड्स आप इंसर्ट करेंगे
जिनके लिए इवेल्यूशन हो रहा है, दैट मीन्स वही एंटिटीज इसमें पार्टिसिपेट होंगी जिनका इवेल्यूशन होता है. सो लॉजिकली यू विल नॉट पुट ऑल द रिकॉर्ड्स देयर जिनका इवेल्यूशन नहीं है. दैट मीन्स इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट आईडी और स्टूडेंट आईडी जो जिनके करस्पॉन्डिंग इंस्ट्रक्ट इवेल्यूशन आईडी नहीं है, दोज विल नॉट अपीयर हियर, दे विल ओनली अपीयर हियर. ठीक है, सो नाउ आप नल वैल्यूज को अवॉइड कर पा रहे हैं. ठीक है, जस्ट लॉजिकल डिफरेंस आने वाला है. सो बोथ टेबल्स विल एग्जिस्ट बट डिफरेंस विल बी देयर कि इसमें केवल वही रिकॉर्ड्स आएंगे जिनका इवेल्यूएशन हो रहा है. यू विल पुट ओनली दोज रिकॉर्ड्स दैट आर हैविंग करस्पॉन्डिंग इवेल्यूएशन आईडी एंड बाकी के बचे हुए रिकॉर्ड्स यहाँ जिनके दिस कैन हैव ऑल रिकॉर्ड्स. यस हाँ नो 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 वी आर नॉट कम्बाइनिंग, वी आर एक्चुअली लॉजिकली कम्बाइनिंग दिस पार्ट. जस्ट इंस्ट्रक्टर के जो टेबल है वैसे ही बनेगी, इंस्ट्रक्टर के जो एट्रीब्यूट्स है इंस्ट्रक्टर टेबल में होंगे. होल लाइक इंस्ट्रक्टर आई डी नेम सैलरी ऑल विल बी इन इंस्ट्रक्टर टेबल. स्टूडेंट के सारे एट्रीब्यूट्स स्टूडेंट टेबल में है. ना ना कहाँ कम्बाइन करते हैं, इसमें रिलेशनशिप की टेबल जब बनाते हैं तब इनकी की अकेले बोरो कर लेते हैं. देखिए दोनों में एक डिफरेंस है, इस दोनों डायग्राम में बस इतना डिफरेंस है. यहाँ पर आप देखेंगे इवेल्यूशन आईडी आपकी कंपलसरी है फॉर ईच प्रोजेक्ट एंड स्टूडेंट. क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं दिस इज अ रिलेशनशिप अमॉन्ग ऑल दीज फोर, दैट मीन्स ऑल आर पार्टिसिपेटिंग. लेकिन नाउ सपोज करिए देर आर प्रोजेक्ट जो जिन पर कुछ स्टूडेंट काम कर रहे हैं उनका इवेल्यूशन नहीं होता है, तो आपको मालूम है जिन प्रोजेक्ट और स्टूडेंट के लिए एवेल्यूशन नहीं है उनका भी तो आप रिकॉर्ड रखेंगे ना. यहाँ यू विल पुट एवरीथिंग देयर, सो ऑल स्टूडेंट प्रोजेक्ट आईडी रिलेशनशिप विल बी हियर, लेकिन उसके करस्पॉन्डिंग एवेल्यूशन है ही नहीं है. इट इज नॉट गोइंग टू मेक एनी डिफरेंस इन द डिजाइन बट इट इज गोइंग टू मेक ए डिफरेंस इन द फिलोसफी और द काइंड ऑफ लॉजिक यू आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट. ठीक है, टेबल्स जो फाइनली है वो वैसे ही बन रहे हैं. हाँ नहीं कोई ज़रूरत नहीं एक्सप्रेस की, पार्टिसिपेशन पार्शियल है ना. यार यू आर एक्सप्रेसिंग दिस साइड विद द पार्टिसिपेशन और आपको मालूम है कि ये लॉजिक हम पार्टिसिपेशन से एक्सप्रेस कर सकते हैं. पार्टिसिपेशन को आप कैसे एक्सप्रेस करते हो, पार्शियल होता है या टोटल होता है, तो यू आर एक्सप्रेसिंग दैट लॉजिक ना विद द हेल्प ऑफ पार्टिसिपेशन. हम पार्टिसिपेशन से कह रहे हैं, वी आर सेइंग दैट नाउ ऑल दीज नन ऑफ सम ऑफ दीज एंटिटीज आर नॉट पार्टिसिपेटिंग इन दिस रिलेशनशिप सिंपली. तो जब वो पार्टिसिपेट नहीं कर रही हैं तो हम वाई वी विल टॉक अबाउट के एवेल्यूशन होना चाहिए उसका. सो नाउ ओनली दोज विल कम इन दिस टेबल. पहले क्या था, हमें सारी फोर्स करना, वी आर फोर्स्ड टू इंसर्ट ऑल दीज इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट आई डी स्टूडेंट ट्रिपलेट, चाहे वो इनका एवेल्यूशन हो रहा हो या नहीं हो रहा हो. ये डायग्राम आपको फोर्स कर रहा है. ठीक है, दिस डायग्राम इज फोर्सिंग यू. जब आप इसे ट्रांसलेट करेंगे दैट मीन्स आप ट्रांसलेशन में टेबल्स के साथ अजम्पशन लेके जाएंगे कि ऑल इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट स्टूडेंट विल बी देयर और उनके करस्पॉन्डिंग आपको नल रखना है जिनके करस्पॉन्डिंग एवेल्यूशन नहीं है. आपको इस एक्सप्लेनेशन के साथ जाना है तो आप कंस्ट्रेंट्स और ये सब कुछ इसी तरीके से लगाएंगे. जब इंसर्शन कमांड्स इशू करेंगे या मैकेनिज्म लगाएंगे देन यू विल अलाउ नल वैल्यू देयर. सो आपको ये जब इंसर्शन का लॉजिक आप इम्प्लीमेंट करेंगे उसमें ये चीज़ डालनी पड़ेगी आपको. ठीक है, यू हैव टू अलाउ इन दिस टेबल इंसर्शन में आप इसमें इवेल्यूशन आईडी को परमिट करेंगे कि इसमें नल वैल्यू अलाउड रहे. जब इस टेबल में आप बनाएंगे ना, चार कॉलम होंगे ना इस टेबल में, व्हेन यू विल ड्रॉ दिस टेबल. सो लेट मी शो यू दिस टेबल हियर. अगर आप पिछले तरीके से बनाते तो आप क्या कहते, यहाँ नल अलाउड करते. यू हैव टू अलाउड नल. क्यों? क्योंकि आपका ईआर डायग्राम कह रहा है कि इंस्ट्रक्टर में आईडी इवेल्यूशन नल हो सकता है. सो आपको इसमें नल परमिट करना पड़ता था. लेकिन जब आप ये वाला डिजाइन फॉलो करेंगे तो आप क्या करेंगे, अब इसमें नल परमिट नहीं करेंगे. सो दैट मीन्स केवल वही पेयर्स आएंगे, इनके ग्रुप आएगा जिनके करस्पॉन्डिंग इवेल्यूशन है, वही रिकॉर्ड्स आप इसमें रख पाएंगे. सो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व. ठीक है,
हालांकि ये आप दिमाग बाद में भी लगा सकते थे, डिजाइन के टाइम पर करना ही है, हम इसमें अलाव नहीं करेंगे, लेकिन ये सिचुएशन को आप ईआर डायग्राम में कैसे दिखाएंगे? ईआर डायग्राम जरूर थोड़ी आप ही इंप्लीमेंट करने वाले हो। देखिए व्हाट हैपन्स व्हेन यू डू प्रोजेक्ट्स इन ऑर्गेनाइजेशंस और इंडस्ट्रीज, समबडी इज क्रिएटिंग ईआर डायग्राम एंड समबडी इज कन्वर्टिंग दैट ईआर डायग्राम इनटू टेबल, और समटाइम्स आप क्या करते हैं एल्गोरिथम वे यू हैव सेट अप एल्गोरिथम्स, आप उसको ईआर डायग्राम फीड करते हैं एंड दोज एल्गोरिथम्स विल जनरेट द टेबल्स ऑटोमेटिकली फॉर यू। नाउ उन एल्गोरिथम्स को आप कैसे प्रोवाइड करेंगे ये इन्फॉर्मेशन कि इसमें नल अलाउ करना है या नल अलाउ नहीं करना है? वो एल्गोरिथम तो ईआर डायग्राम देखेगी। सो इफ यू विल गिव दिस ईआर डायग्राम इट विल अलाउ द नल इन दिस टेबल, इफ यू विल गिव दिस ईआर डायग्राम देन एल्गोरिथम नो देर इज अ पार्ट एंड दिस इज अज्यूम्ड एज आइडेंटिटी सेट, बट दैट मीन्स यू हैव डन एग्रीगेशन, सो बिकॉज ऑफ द पार्टिसिपेशन कंस्ट्रेंट सम एंटिटीज आर नॉट पार्टिसिपेटिंग। सो अगर जब आप रिलेशनशिप बनाएंगे सो यू विल इन्फोर्स दैट देर इज नो नल रिक्वायर्ड, सो यू विल नॉट अलाउ ए स्टूडेंट आई डी प्रोजेक्ट आई डी एंड इंस्ट्रक्टर आई डी टपल दैट इज हैविंग इवेल्यूशन आई डी इज नल। सिंपल, ठीक है। क्या तो कंबाइंड है ऑलरेडी ना, आपके क्वेश्चन का कोई सेंस ही नहीं बनता है, कैसे कंबाइंड करेंगे आप बताओ। आई हैव ऑलरेडी क्या गेट क्या कहाँ कंफ्यूजन हो रहा है तुमको? आप ये लेट मी लेट लेट्स रिपीट योर क्वेश्चन। इंस्ट्रक्टर देखिए आप इन चारों को एक सिंगल एंटिटी की तरह ट्रीट करके एवेल्युएशन से रिलेटेड कर रहे हैं। हम कह रहे हैं आई एम जस्ट सेइंग दैट इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट एंड स्टूडेंट इसको तीनों को मिलाकर के एक एंटिटी मान लीजिए। सो देयर इज एन एंटिटी जिसमें तीन पार्ट्स हैं, इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट एंड स्टूडेंट कंसिडर देम एज एन एंटिटी, सिंगल एंटिटी की तरह ट्रीट करो, उनका एवेल्युएशन हो रहा है। नाउ व्यू देम एज ए एंटिटी, थोड़ी देर के लिए इनको भूल जाओ, जस्ट फोकस ऑन दिस बॉक्स, इसमें एक एंटिटी है, ठीक है, वो एंटिटी क्या है थोड़ी देर के लिए फॉरगेट दैट। नाउ आपको मालूम है दिस इज एन एंटिटी सेट, दिस इज एन एंटिटी सेट एंड दिस इज द रिलेशनशिप, दिस इज द कंसिस्टेंट विथ योर ईआर डायग्राम। ईआर डायग्राम क्या कहता है? यू कैन क्रिएट रिलेशनशिप बिटवीन टू एंटिटीज ओनली, टू और मोर एंटिटीज, एंटिटीज ही हो सकते हैं, रिलेशनशिप्स के बीच में रिलेशनशिप नहीं हो सकती। एम आई राइट और नॉट? ओके नाउ थिंक अबाउट एट दिस इज एन एंटिटी सेट। नाउ इसकी टेबल जैसे बनेगी वैसे बनेगी, थोड़ी देर के लिए भूल जाओ। नाउ इसकी टेबल कैसे बनेगी इस एंटिटी सेट की और इस एंटिटी सेट की। नाउ इस एंटिटी सेट की क्या है? नाउ आप इसमें एक एंटिटी को जो आइडेंटिफाई कर रहे हैं प्रोजेक्ट आईडी से कैसे आइडेंटिफाई कर लोगे? ये जो एंटिटी है ये तीनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है ना, ये एंटिटी तीनों का कॉम्बिनेशन है, तीनों को मिलाकर के हमने एक एंटिटी बना दिया है। सो उस एंटिटी को आप कैसे पहचानोगे? तीनों से तीनों की आईडी मिला करके तो पहचानोगे। सो द एंटिटी इज रिकॉग्नाइज्ड एज ए कॉम्बिनेशन ऑफ दिस। सो इसके लिए आप क्या करेंगे? इस एंटिटी सेट की लेंगे। इस एंटिटी सेट की क्या है? आपको किसी भी स्टूडेंट इंस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट को पहचानना हो तो तीनों को एट्रीब्यूट्स को इस्तेमाल करना पड़ेगा। सो वो आपकी की है, आप यहाँ इसके एवेल्युएशन किसी तरीके से टेबल बना लीजिए, ठीक है। सो नाउ आपकी जो एंटिटीज हैं इस तरीके से आइडेंटिफाई हो रही हैं। ईच लेट से स्टूडेंट आई इंस्ट्रक्टर आई डी है 101, स्टूडेंट आई डी है S101, प्रोजेक्ट आई डी है P203।
ये एक एंटिटी है आपकी, अब पहले आप कह रहे थे ये तीन है, ये एंटिटी अलग थी ये, सो आपने क्या किया तीन अलग अलग एंटिटीज की आईडी लेकर के एक एंटिटी बना ली, सो दिस इज वन एंटिटी 102S153P154, दिस इज वन एंड मोर वन अनदर एंटिटी, और इस एंटिटी का एसोसिएशन एवेल्यूशन से, सो इसके करस्पॉन्डिंग एवेल्यूशन आई डी है लेट से E10, इसके करस्पॉन्डिंग एवेल्यूशन आई डी है E11, अब एवेल्यूशन आई डी है, एवेल्यूशन डेट भी होगा और भी चीज़ें होंगी, ठीक है ना। तो अब आपको इनको इसको इसको पूरी एक एंटिटी ट्रीट करना है, ध्यान रखना, इनके अपने अपने एट्रीब्यूट्स होंगे बट दिस इज अ की। तो ये तीनों एंटिटीज थी, इनको आपने कंबाइन कर दिया, मैंने यहाँ पर की दिखाई है केवल उनकी, लेकिन यहाँ पर आपकी तीनों एंटिटी जुड़ गई हैं। एंटिटी कौन, मतलब एक इंस्ट्रक्टर जिसकी आईडी 103, ध्यान रखना ये केवल इन नंबर्स को मत देखिए, डोंट सी दीज नंबर्स, नाउ दिस इज ए वन एंटिटी। सो मैंने तीनों को मिला लिया, एक साथ खड़े कर लिया, नाउ आई एम ट्रीटिंग देम एज एन एंटिटी, इंस्ट्रक्टर लेट से जिसकी आईडी 101 है, सो थिंक अबाउट दैट पर्सन, क्लोज योर आई और आप सोचिए उस पर्सन के बारे में कि एक इंस्ट्रक्टर है और एक स्टूडेंट है और जिस पर वो प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, मैंने तीनों को एक एंटिटी के तौर पर लिया है, नाउ दे आर बीइंग अज्यूम्ड एज ए वन एंटिटी, एक सिंगल चीज है वो, मैंने तीनों को मिला दिया है, लेट से मैंने एक नया क्रिएचर बना लिया है, सो दैट इज़ द एंटिटी। अब वो क्रिएचर तीनों की आईडी से आइडेंटिफाई हो रहा है, उसकी आईडी कैसे बन रही है, तीनों की आईडी से, एंड वो उस क्रिएचर का एवेल्यूशन भी हो रहा है, सो करस्पॉन्डिंग एवेल्यूशन आईडी। सो ये क्रिएचर और इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप मुझे रिप्रेजेंट करना हो तो मैं क्या करूँगा, इस क्रिएचर की और एवेल्यूशन की मिला करके मैं टेबल बनाऊँगा, ठीक है। E10 ये आपकी रिलेशनशिप की टेबल बनेगी। सो एक एंटिटी ये है जिसकी की ये थी और दूसरी एंटिटी इसकी की ये है, ठीक है। आप इनको सेपरेट देख रहे हैं, थिंक ऑफ दैट दे आर ऑल एम वन एंटिटी, सब कुछ मिलाकर एक एंटिटी है, ठीक है। बाकी जो उनका आप एंटिटी की तीनों की बाद में अलग अलग टेबल बना रहे हो और उनके बीच जो रिलेशनशिप थी उसको अलग टेबल बना रहे हो, वो एक आपके लिए इंटरनल इशू है, ठीक है। बट एक्सटर्नल वर्ल्ड आप सोचिए, ये एक एंटिटी सेट है, दिस डायग्राम इज रिप्रेजेंटिंग एन एंटिटी सेट, इसके थोड़ी देर के लिए एक आप एंटिटी सेट मान लीजिए, ओके, एंड दिस इज वन एंटिटी सेट एंड देन इवोल्यूशन, जिसमें से इस एंटिटी सेट्स में से कुछ एंटिटी हैं जो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रही हैं, सो देयर मे बी सम सेट ऑफ सम ग्रुप ऑफ और से कॉम्बिनेशन ऑफ स्टूडेंट, लेट्स से देर इज वन स्टूडेंट, लेट्स से अजय जिसकी स्टूडेंट आई डी लेट्स से S302 है और ठीक है, उसके और भी कई सारे एट्रीब्यूट्स हैं, यानी एक इंस्ट्रक्टर है विनय लेट्स से एंड उसकी जो आई डी है आई या नंबर नॉर्मली नंबर लेते हैं 107 एंड ही हैव सम डेजिग्नेशन सैलरी एट सो ऑन, सो दिस इज वन इंस्ट्रक्टर एंड देन देयर इज अ प्रोजेक्ट लेट्स से पी जे और पी लेट हम लोग पी लेके चल रहे थे, सो P312, ये प्रोजेक्ट की कुछ डेडलाइन होगी और सम एट्रीब्यूट्स होंगे, ये तीन एंटिटीज़ को मैंने मिला करके एक एंटिटी बना लिया है, ठीक है। इनके बीच में रिलेशनशिप भी थी तो उसकी रिलेशनशिप की टेबल आप इंटरनली बनाओगे, लेकिन अब मैं इस पूरे को एक एंटिटी के तौर पर ट्रीट कर रहा हूँ, ये तीनों पर्सन एक एंटिटी बन गए हैं थोड़ी देर के लिए, अब इन तीनों का एवेल्यूशन हो रहा है, सो मैंने क्या कहा कि दिस इज़ वन एंटिटी इन तीनों को मिला करके और एक एवेल्यूशन एंटिटी है और इनके बीच में कनेक्शन है, ठीक है। तो ऐसे कई सारे पेयर्स बनेंगे, सो मैंने एंटिटी सेट बना लिया, एक एंटिटी सेट ये हो गया, ये एक एंटिटी सेट हो गया आपका लेट्स कॉल इट इंस्ट्रक्टर स्टूडेंट एंड प्रोजेक्ट ISP, इस एंटिटी को थोड़ी देर के लिए नाम दे देते हैं, ये एंटिटी आपकी इवेल्यूएशन है, ठीक है। नाउ ऐसे कुछ कॉम्बिनेशंस हैं जो इवेल्यूएट नहीं हो रहे हैं तो वो रिलेशनशिप में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ से पार्टिसिपेशन पार्शियल है ना, इसका पार्टिसिपेशन टोटल होगा क्योंकि एवरी इवेल्यूएशन इज एसोसिएटेड विद सम दिस काइंड ऑफ एंटिटी, तो आप इसे टोटल बोल सकते हैं, ओके।
अब आप इंटरनल अरेंजमेंट क्या है इन तीनों का, वो अलग चीज है, उसे थोड़ी देर के लिए भूल जाओ. नाउ वी आर ट्रीटिंग दिस एज एन एंटिटी, एंड जो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं वो इस टेबल में नहीं आएंगे. जो एंटिटी जिनके लिए इवेल्यूशन नहीं हो रहा है, लेट्स से दिस स्टूडेंट है कि स्टूडेंट का, अजय नाम के स्टूडेंट का जो विनय नाम के फैकल्टी के अंदर काम कर रहा है, उसका इस प्रोजेक्ट पर कोई इवेल्यूशन नहीं होता है, तो उसका रिकॉर्ड यहाँ रिफ्लेक्ट नहीं होगा उस इस टेबल में. जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस रिलेशन में, मतलब जिनका इवेल्यूशन हो रहा है, वो यहाँ आएंगे. प्रीवियस डायग्राम में ऐसा वो प्रोविजन नहीं था आपके पास कुछ रिकॉर्ड्स को छोड़ने का इनको, क्योंकि वो नहीं, आप सारे के साथ रिलेशनशिप आप दिखा रहे थे, क्योंकि क्वार्टरनरी रिलेशनशिप थी तो आपको इवेल्यूशन आईडी रिक्वायर्ड थी. लेकिन आपको मालूम है कुछ का इवेल्यूशन होता ही नहीं है, और जब उनके लिए एप्लीकेबल नहीं है इन्फॉर्मेशन, तो यू आर फोर्स टू द नल वैल्यू, टू एंटर नल वैल्यू. तो आपका डिजाइन आपको इन्फोर्स कर रहा है, या डिजाइन कह रहा है, द डिजाइन इज सेइंग, दिस डिजाइन इज सेइंग दैट जिनके करस्पॉन्डिंग इवेल्यूशन नहीं है, उनके लिए आपको इवेल्यूशन की इन्फॉर्मेशन नल रखना पड़ेगी इसमें, इस टेबल में. क्योंकि ये जो टेबल आप बनाओगे ना, तो चारों एंटिटी सेट्स का डेटा आता है, चारों से की आती है. अब आपको मालूम है कि कुछ स्टूडेंट प्रोजेक्ट और इंस्ट्रक्टर का जो ट्रिपल ट्रिपलेट है, टपल है, उसके करस्पॉन्डिंग उनके ग्रुप का इवेल्यूशन नहीं होता है, ठीक है ना. लेकिन अब इवेल्यूशन नहीं हो रहा है, तो उनका डेटा तो इस टेबल में आना चाहिए ना. जैसे सपोज अंशुमान इज डूइंग सम प्रोजेक्ट अंडर मी, ओके, प्रोजेक्ट इज हैविंग सम टाइटल, एंड अंशुमन इज नॉट इवेल्युएटेड ऑन दैट प्रोजेक्ट. तो हम अंशुमन के रिकॉर्ड तो यहाँ आ रहा है ना, लेकिन बिकॉज अंशुमन, आई एम इंस्ट्रक्टर, सम प्रोजेक्ट इज देयर एंड अंशुमन इज वर्किंग ऑन दैट प्रोजेक्ट, बट सिंस अंशुमन इज नॉट इवेल्युएटेड, इवेल्युएटेड हो या ना हो, लेकिन इवेल्युएशन रिलेशनशिप क्या कह रही है कि आप इस रिलेशनशिप में पार्टिसिपेट तो कर ही रहे हैं ना. दिस रिलेशनशिप इज सेइंग यहाँ पर पार्टिसिपेशन का कोई इशू ही नहीं है, दिस इज अ काइंड ऑफ क्वार्टरनरी रिलेशनशिप. तो उनका इवेल्यूशन हो रहा है, तो आपको अब नल वैल्यू रखना पड़ेगी इवेल्यूशन की. जिनका इवेल्यूशन हो रहा है उनके लिए वैल्यू रहेगी, जिनका इवेल्यूशन नहीं हो रहा है वहाँ नल वैल्यू रहेगी. तो आप डिजाइन में ही नल वैल्यू फोर्स कर रहे हैं, एंड जब हमारा डिजाइन होता है, हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि नल वैल्यू को तो हमें हटाना है, हमें उसके ऐसा डिजाइन अल्टरनेटिव खोजना है जो हमें बिना नल वैल्यू का वाला ऑप्शन प्रोवाइड करे. ओके, सो जैसे कि मैंने कहा था कि पहले ही ईआर डायग्राम में आप केवल पिक्टोरियली मत देखिए, ईआर डायग्राम रिप्रेजेंट द सीमेंटिक ऑफ द डेटा ऑल्सो. ये सीमेंटिक है कि मैपिंग कार्डिनलिटी क्या है इन एंटिटी सेट्स के बीच में, तो मैपिंग कार्डिनलिटी की वजह से आप टेबल पर कंस्ट्रेंट लगाओगे. सो अल्टीमेटली जब आप डिजाइन है ना, डिजाइन ऑटोमेटिकली कुछ कंस्ट्रेंट्स लेकर के आता है. वी विल सी आफ्टर सम टाइम, जब हम नॉर्मलाइजेशन पर जैसे ही आएंगे ना, देन आप देखेंगे कि अरे ये डिजाइन में तो कंस्ट्रेंट अपने आप लग गए हैं, हमने नहीं लगाए हैं, डिजाइन ने ऑटोमेटिकली इन्फोर्स कर दिए हैं. ओके, सो योर डिजाइन एक्चुअली इन्फोर्सेस इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट्स. इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट्स के बारे में हम बात करेंगे. सो दीज आर द कंस्ट्रेंट्स जो आप डेटाबेस पर लगाते हैं कि इस डेटाबेस में ये डेटा नहीं जाएगा, ये डेटा जाएगा, इस टाइप का डेटा नहीं होना चाहिए, ये क्वालिटी होना चाहिए डेटा में. सो दैट आर इन्फोर्स्ड बाय योर डिजाइन. सो अगर आप ये डिजाइन लेके चलते हैं, यू आर परमिटिंग नल वैल्यूज, बट इन दिस डिजाइन यू आर नॉट परमिटिंग नल वैल्यू इन दिस टेबल, बिकॉज यू आर रिप्रेजेंटिंग हियर दैट पार्टिसिपेशन इज पार्शियल. दिस एंटिटी इज नॉट, इसमें से सारी एंटिटी पार्टिसिपेट नहीं कर रही हैं, सिंपल. ओके, नहीं आता है तो आप थोड़ा पढ़िए, देन अगर कोई स्टिल इफ यू हैव डाउट यू विल डिस्कस अगेन. ओके, सो लेट मी कम बैक टू वन एग्जाम्पल. So, this example is actually associated with specialization or generalization. We have not seen any example of such kind. I just gave you this example to work. Some people have done that, but I think सबने नहीं किया होगा. So, let's discuss this. So, let me read out this description. Very brief discussion is there. A university runs several degree and diploma courses. A student can get enrolled in multiple diploma courses and one degree course at a time. These courses are assigned to specific departments. Each department is having an HOD and many professors. A professor can belong to many departments. Draw an area diagram for such university. Okay, so a university hai. So again, let's remark mark the possible entity sets. So main unko yahan par aapke liye
बोल्ड मार्क कर दे रहा हूँ, यूनिवर्सिटी, देन आप देखेंगे डिग्री एंड डिप्लोमा, नाउन्स जो ना उनको मार्क करना है आपको, यू कैन से सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट एंड कोर्सेस। देन स्टूडेंट, सॉरी माई माउस इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली, दैट्स व्हाई। देन डिप्लोमा हो चुका है, मार्क कर चुके हैं डिप्लोमा डिग्री, द कोर्सेस आर असाइंड टू स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स, सो यू हैव डिपार्टमेंट्स, देन ईच डिपार्टमेंट इज हैविंग एन HOD एंड मैनी प्रोफेसर, ए प्रोफेसर कैन बिलोंग टू मैनी डिपार्टमेंट, ड्रॉ एन एआर डायग्राम फॉर सच यूनिवर्सिटी। नाउ जैसे कि मैंने कहा कि आपने नाउन मार्क कर लिया, इसके बाद आप वर्ब मार्क कर सकते हैं जो कि आपके पोटेंशियल रिलेशनशिप होंगे, सो रन्स, लेट मी मेक दैम इटैलिक, एंड एनरोल्ड, देन असाइंड टू, आप लेना चाहे ले सकते हैं, असाइन टू मैंने कर दिया है, डिपार्टमेंट इज हैविंग ए प्रोफेसर, देन प्रोफेसर तो मार्क कर चुके हैं, प्रोफेसर कैन बिलोंग टू, ठीक है, सो दीज आर योर पॉसिबल रिलेशनशिप। नाउ आपको याद नहीं होगा कि मैंने क्या था कि एंटिटी सेट्स आपको मार्क करने हैं, तो ऐसी एंटिटी जिनके प्रेजेंट मोर देन टू और मोर है उससे आप एंटिटी सेट मार्क करते हैं, बाकी को नहीं करते। तो यूनिवर्सिटी कैन नॉट बी कंसिडर्ड एज एंटिटी सेट, सो वट एंटिटी सेट्स वी आर हैविंग, डिग्री, डिप्लोमा, एक्चुअली जनरली हम इसमें स्पेशलाइजेशन या जनरलाइजेशन दोनों में से कोई भी फॉलो कर सकते हैं, आप पहले डिग्री और डिप्लोमा ड्रॉ कर लीजिए, दोनों को कंबाइन कर लीजिए बिकॉज ऑल आर कोर्सेज, और यू कैन आइडेंटिफाई दैट वी हैव ए कोर्स एंटिटी सेट, एंड कोर्स को आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, डिग्री एंड डिप्लोमा। स्टूडेंट, सो ये एंटिटी सेट हो गए आपके, सो लेट मी ड्रॉ देम, मैं डायरेक्टली ड्रॉ कर रहा हूँ, आई एम नॉट राइटिंग नाउ और लिस्टिंग एनी काइंड ऑफ थिंग, ओके, सो वी हैव वन एंटिटी सेट, लेट्स से कोर्सेस, ओके, सो कोर्सेस की जगह पर राइट करिए कोर्स लिखिए। Now you know that there are two type of courses you are already given, so that means you are given that some specialization is being done there. So there are two kind of courses, degree and a diploma. Now what about काइंड ऑफ स्पेशलाइजेशन और जनरलाइजेशन, किस टाइप का है ये? दो ही चीज़ें दी गई हैं कि कोर्स या तो डिग्री कोर्स है या डिप्लोमा कोर्स है, क्या ऐसा कोई कोर्स हो सकता है जो दोनों एक साथ हो, डिग्री भी हो डिप्लोमा भी हो? नहीं हो सकता, दैट मीन्स इन दोनों में कोई भी ओवरलैपिंग नहीं होगा, सो यू विल ड्रॉ दिस काइंड ऑफ थिंग। आप चाहें तो यहाँ एज ए लिख सकते हैं, पार्टिसिपेशन भी यहाँ टोटल होगा, एवरी डिग्री इज ए कोर्स, एवरी डिप्लोमा इज ऑल्सो ए कोर्स, ठीक है। मैं एट्रीब्यूट्स नहीं लिख रहा हूँ, आप एट्रीब्यूट्स मान के लिख लीजिएगा, सॉरी आई कुड नॉट क्रिएट द स्पेस देयर, ठीक है। सो एट्रीब्यूट में आप चाहें तो कॉमन एट्रीब्यूट ऊपर लिख सकते हैं, एवरी कोर्स विल हैव सम आईडी और टोटल क्रेडिट समथिंग, सो सम कॉमन एट्रीब्यूट्स विल बी देयर, एंड डिग्री और डिप्लोमा का कुछ और अलग होगा, इनका ड्यूरेशन का डिफरेंस होता है दोनों में, और भी अलग अलग रिस्ट्रिक्शंस हो सकते हैं, जैसे डिग्री में, डिग्री कोर्सेस में स्टूडेंट क्रेडिट अर्न करता है, लेट्स से डिप्लोमा कोर्स में देर इज़ नो प्रोविजन ऑफ क्रेडिट काइंड ऑफ थिंग, सो इट डिपेंड्स आप इसे कैसे एक्सप्रेस करना चाहते हैं, ठीक है। सो आई एम जस्ट लीविंग दैट पार्ट, आई एम नॉट गोइंग टू दैट डिटेल, यू कैन डू दैट, ओके। सो डिग्री एंड डिप्लोमा कोर्सेज विल बी देयर, एंड वट आर अदर एंटिटी सेट्स, यू हैव स्टूडेंट, so let me draw a student, student will have some attributes, and student is enrolled in
मल्टीपल डिप्लोमा कोर्सेज एंड वन डिग्री कोर्स एट ए टाइम. सो आपको सेपरेटली इन दोनों की रिलेशनशिप दिखाना पड़ेगी. सो स्टूडेंट आपका डिग्री कोर्स में भी इनरोल कर सकता है, डिप्लोमा कोर्स में भी इनरोल कर सकता है. सो आप कोर्स से रिलेशनशिप ना बनाते हुए डिग्री और डिप्लोमा कोर्स से रिलेशनशिप बनाइए स्टूडेंट की, ठीक है. सो स्टूडेंट कैन हैव सम एसोसिएशन विथ एनरोल्ड अंडरस्कोर डिप्लोमा कर दीजिए इसका नाम. सिमिलरली स्टूडेंट डिग्री कोर्स में भी इनरोल्ड हो सकता है. सो लेट मी पुट रिलेशनशिप देयर, ऐसे कर देते हैं. ओके एनरोल्ड अंडरस्कोर डिग्री, ठीक है, ऐसे नाम दे देते हैं. आप कुछ और नाम दे सकते हैं. इसके बाद इसमें आपको पार्टिसिपेशन और जो भी मैपिंग कार्डिनलिटीज है वो मार्क कर देना. यू नो हाउ टू डू दैट. ओके सो ये हो जाएगा. आपके पार्टिसिपेशन के बारे में दिया ही है कि स्टूडेंट मैक्सिमम वन कोर्स कर सकता है, वन डिग्री कोर्स कर सकता है. सो इधर से वन हो जाएगा, ठीक है. नाउ एक डिग्री में मल्टीपल स्टूडेंट हो सकते हैं. नाउ पार्टिसिपेशन स्टूडेंट का यहाँ पर कैसा होगा इस रिलेशनशिप में? कुछ स्टूडेंट नहीं हो सकता डिग्री ना कर रहे हो, तो पार्शियल रहेगा, लेट इट बी पार्शियल. किसी डिग्री में कोई भी स्टूडेंट ना हो, दैट कैन ऑल्सो बी देयर. सो लेट्स जस्ट मेक इट लाइक दैट. हाँ मैनी रिलेशनशिप कैसी है, इधर से अगर देखें तो इधर वन इधर मैनी है ना. सो स्टूडेंट साइड से आप कहेंगे तो मैनी टू वन और वन टू मैनी, जैसे आपको एक्सप्लेन कर इंटरप्रेट करना हो. सिमिलरली स्टूडेंट का क्या कहा गया है साथ में, कि वो डिप्लोमा कोर्सेस मल्टीपल ले सकता है, लेकिन है ना. आई थिंक दिस इज टोल्ड इन डिस्क्रिप्शन. स्टूडेंट कैन एनरोल्ड इन मल्टीपल डिप्लोमा कोर्सेस. सो डिप्लोमा कोर्सेस वो मल्टीपल ले सकता है और एक डिप्लोमा कोर्स में कई सारे स्टूडेंट हो सकते हैं. सो रिलेशनशिप विल बी मैनी टू मैनी है ना. एंड स्टूडेंट का एसोसिएशन भी पार्टिसिपेशन पार्शियल होगा. देयर मे बी सम स्टूडेंट जिसने कोई भी डिप्लोमा कोर्स नहीं लिया है, वो केवल डिग्री कोर्स कर रहा है, मे बी दैट गेट है ना. सो मैनी टू मैनी और पार्टिसिपेशन पार्शियल, कुछ डिप्लोमा कोई स्टूडेंट नहीं है, लाइक ऐसा भी हो सकता है. सो लेट इट बी पार्शियल फ्रॉम बोथ साइड. सो स्टूडेंट हो गए. देन वट आर अदर एंटिटी सेट्स? द कोर्सेस आर असाइन टू स्पेसिफिक डिपार्टमेंट. सो देर इज डिपार्टमेंट एंटिटी सेट, ठीक है. सो नाउ यू नीड टू हैव ए डिपार्टमेंट एंट्री सेट. डिपार्टमेंट एंट्री सेट के पास अपने खुद के कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे. नाउ अब देखिए डिपार्टमेंट का कनेक्शन आप चाहें तो इंडिविजुअली इनसे सेपरेट कर सकते हैं या कोर्स से कर सकते हैं. तो इनहेरिटेंस से अपने आप रिलेशनशिप आ जाएगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है कि डिपार्टमेंट को हमें कोर्स से कनेक्ट करना है या डिग्री और डिप्लोमा से अलग अलग कनेक्ट करना है. सो आई एम कनेक्टिंग इट विद दिस कोर्स, ठीक है. क्योंकि कोर्स इज एसोसिएटेड विथ स्पेसिफिक डिपार्टमेंट, एवरी कोर्स इज एसोसिएटेड विथ सम डिपार्टमेंट. सो कोर्स अंडरस्कोर डिपार्टमेंट, ठीक है. सो यहाँ से कोर्स की आईडी एक्चुअली यहाँ आएगी, तो कोर्स आईडी और डिपार्टमेंट से आपको कनेक्शन मिल जाएगा कि पर्टिकुलर कोर्स या डिप्लोमा किस डिपार्टमेंट से कनेक्टेड है, ठीक है. इंडिविजुअल करने से आपको अलग अलग टेबल्स बनाना पड़ेंगे. ओके नाउ थोड़ा सा ऑड अच्छा नहीं बना है, मतलब साफ साफ ड्रॉ नहीं हुआ है, लेकिन आप पेपर्स पर जब ड्रॉ करेंगे तो यू कैन ड्रॉ इट सम इन बेटर वे. थोड़ा सा वॉच वॉच सा दिख रहा है. देन ईच डिपार्टमेंट इज हैविंग एचओडी. नाउ देयर इज वन इंपॉर्टेंट पॉइंट. नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट कि आप एच ओ डी को आप कैसे रिप्रेजेंट करना चाहते हैं. जैसे कि मैंने बताया था कि पहले एच ओ डी को आप एंटिटी सेट के तौर पर दिखाना चाहते हो या एट्रीब्यूट के तौर पर दिखाना चाहते हो,
तो यहाँ पे कुछ नहीं कहा गया, सिर्फ ये कहा गया है कि ईच डिपार्टमेंट इज हैविंग एन एचओडी। तो आप चाहें तो इसे एट्रीब्यूट के तौर पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बिकॉज एचओडी के बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल नहीं दी गई है ना। सो यू कैन सेफली मेक इट एन एट्रीब्यूट, सारे एट्रीब्यूट्स और एक एचओडी एट्रीब्यूट और लिख दीजिए इसमें। हाँ, अगर कुछ डिस्क्रिप्शन में कहा जाता है ईच एचओडी है लाइक लेट से ईच एचओडी इज हैविंग टेन्योर ऑफ 2 ईयर 3 ईयर समथिंग लाइक दैट, और कुछ थोड़ा सा और डिटेल आपको दी जाती है एचओडी के बारे में, और कहा जाता है कि अपॉइंटमेंट डेट है, एवरी एचओडी इज हैविंग सम अपॉइंटमेंट डेट सम टेन्योर, और इट इज़ गिवन ही और सी इज गिवन सम एडिशनल सैलरी और सम इंसेंटिव फॉर डूइंग द जॉब ऑफ एचओडी, तो आप इसे एंटिटी सेट बना देते हैं, ठीक है। लेकिन नथिंग इज सेड इन दिस डिस्क्रिप्शन अबाउट एच ओ डी, जस्ट सेड दैट ईच डिपार्टमेंट इज हैविंग एच ओ डी, जो कि ऑब्वियसली प्रोफेसर तो हो गई। ओके, सो एच ओ डी है किसका कोर्स का? हाँ हाँ एवरी कोर्स किसका? हाँ हाँ कोर्स का पार्टिसिपेशन टोटल होगा, यू कैन मेक इट टोटल, ठीक है। कुछ कहा नहीं गया है ना, इसलिए मैंने छोड़ दिया था। यू कैन एज्यूम दैट जनरली यही होता है कि एवरी कोर्स इज एसोसिएटेड विद सम डिपार्टमेंट। नाउ ये भी इसमें ये नहीं कहा गया कि कोर्स को मल्टीपल डिपार्टमेंट मिलकर रन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो आपकी कार्डिनलिटी भी बदल जाएगी। ओके, सो सम मिस इन्फॉर्मेशन मिसिंग इज मिसिंग, लेकिन आपको जब डायग्राम कंप्लीटली ड्रॉ करना है यू हैव टू मेक ईच ऑफ द अजम्पशन एंड देन अकॉर्डिंगली यू कैन टेल कि आप पार्टिसिपेशन टोटल मान रहे हैं या क्या मान रहे हैं, ठीक है। मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था बिकॉज नथिंग इज सेड, लेकिन जब आप फॉर्मली ये सब काम करेंगे, मैं आंसर शीट की बात कर रहा हूँ, जब आप आंसर शीट में लिखेंगे तो मैं तो अभी यहाँ सब ब्रीफ में चला जा रहा हूँ जल्दी जल्दी, लेकिन आप आंसर शीट में ईच एंड एवरी डिटेल यू विल एक्सप्लेन। आई हैव जस्ट स्किप दैट बिकॉज यू ऑलरेडी नो हाउ टू डील दीज काइंड ऑफ थिंग्स। आपको पार्टिसिपेशन भी बताना है, कार्डिनलिटी भी बताना है, और अगर आप कुछ अजम्पशन लेकर के चल रहे हैं, मान कि हम पार्टिसिपेशन टोटल मान रहे हैं, क्यों मान रहे हैं उसके पीछे अजम्पशन है, तो यू नीड टू राइट दैट अजम्पशन। ओके, सो नाउ लेट मी फिनिश। सिम्बॉलिकली लिखेंगे, लेकिन आप ऊपर अजम्पशन अपनी लिखेंगे ना, वहाँ लिख देंगे कि हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं। देखिए, एवरी थिंग डिपेंड्स ऑन द डिस्क्रिप्शन। आपके डिस्क्रिप्शन में कुछ चीज़ें नहीं दी हैं, कुछ क्लियर नहीं है, यू कैन मेक दे राइट देम एन अजम्पशन कि आप अजम्पशन अपने ईयर डायग्राम में ये लेके चल रहे हैं। हाँ, जैसे अब आप रियल वर्ल्ड में काम करेंगे तो वहाँ पर आपके पास अजम्पशन का स्कोप ही नहीं होगा, बहुत कम केसेस में आपको अजम्पशन लेना पड़ेगी, और वो भी अजम्पशन लेने से पहले आपको कन्फर्म करना पड़ेगा, बिकॉज वेन एवर यू आर डूइंग एक्चुअल वर्क एवरी थिंग विल बी क्लियर, और यू अगर क्लियर नहीं है देन यू नीड टू आस्क देम, दे विल हैव सर्टेन पॉलिसीज रिगार्डिंग दैट। सो उसी हिसाब से आपको रिप्रेजेंटेशन करना है। यहाँ पर मैंने पहले कहा कि आपका जो डिस्क्रिप्शन है बहुत स्मॉल है, लॉट ऑफ थिंग्स आर मिसिंग, लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड डिटेल्स आर मिसिंग। सो जो डिटेल मिसिंग है देन यू आर फ्री टू राइट योर अजम्पशंस, एंड फिर उसी हिसाब से डायग्राम आपको अपना बना दीजिए। ओके, सो इस केस में आगे कहा गया कि प्रोफेसर्स हैं, सो देर इज वन मोर एंटिटी सेट, प्रोफेसर्स हैं, दे विल हैव लॉट ऑफ एट्रीब्यूट्स, आई एम नॉट गोइंग टू लिस्ट दोज एट्रीब्यूट्स, एंड देर इज समथिंग इज सैड अबाउट एसोसिएशन, ईच डिपार्टमेंट इज हैविंग एन एच ओ डी एंड मैनी प्रोफेसर्स। सो एक एच ओ डी है एंड मल्टीपल प्रोफेसर्स हैं, ठीक है। सो आप देखेंगे एच ओ डी एक ही है, सो आप एच ओ डी को मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट के तौर पर नहीं रिप्रेजेंट करेंगे, ध्यान रखना है ना। अगर आप मान लो आपका कहा जाए डिस्क्रिप्शन में डिपार्टमेंट इज हैविंग मोर देन वन एच ओ डी, तो आप मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट बना देंगे एच ओ डी को, बट हियर एक ही कहा गया है, सो मैंने उसे नॉर्मल एट्रीब्यूट की तरह लिखा है। मैनी प्रोफेसर्स, तो और क्या कहा गया है साथ में, प्रोफेसर्स कैन बिलोंग टू मैनी डिपार्टमेंट। अच्छा, सो आप प्रोफेसर एंटिटी सेट बनाएंगे और डिपार्टमेंट के बीच में कनेक्शन दिखाएंगे। अब आपको डिस्क्रिप्शन में साफ साफ कहा गया है कि प्रोफेसर्स कैन बिलोंग टू मोर देन वन डिपार्टमेंट, सो एक डिपार्टमेंट में कई प्रोफेसर और कई एक प्रोफेसर के एसोसिएशन कई डिपार्टमेंट आए। यहाँ आप रिलेशनशिप का नाम लिख दीजिए, जो भी आपको नाम लिखना है, आई एम नॉट गोइंग टू राइट दैट नेम, एंड आपको एसोसिएशन और पार्टिसिपेशन दिखा देना है, ठीक है। पार्टिसिपेशन से रिलेटेड यहाँ चीज़ क्लियर नहीं है कि क्या ये नेसेसरी है कि एवरी प्रोफेसर इज असाइंड टू सम डिपार्टमेंट, एटलीस्ट वन डिपार्टमेंट नहीं कहा गया है कुछ भी।
तो आप पार्टिसिपेशन में लिख दीजिए कि सिंस देर नथिंग इज सैड एंड वी आर अज्यूमिंग दैट देर मे बी सर्टेन प्रोफेसर्स जिनका अभी डिपार्टमेंट डिसाइड नहीं हुआ है. अगर आप मान के चल रहे हैं कि नहीं आपको एसोसिएशन टोटल दिखाना है, पार्टिसिपेशन टोटल दिखाना है, तो आप मान लीजिए कि एवरी प्रोफेसर इज हैविंग एटलीस्ट वन डिपार्टमेंट. ओके, सो दिस इज हाउ यू विल क्रिएट ईयर डायग्राम ऑफ दिस. सो मेरा मेन पॉइंट था कि आपको स्पेशलाइजेशन कैसे बनाना है, ये सब मैं पहले भी आपसे डिस्कस कर चुका हूँ. सो दैट्स वाई आई एम गोइंग इन ए हरी. ओके, सो स्पेशलाइजेशन या जनरलाइजेशन जब भी आप कर रहे हैं, सो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता, मैंने पहले भी बताया था. सो इट डिपेंड्स ऑन कि आप किस चीज़ को पहले रिप्रेजेंट कर रहे हैं और फिर जनरलाइज कर रहे हैं या स्पेशलाइज कर रहे हैं, दैट्स अप टू यू. ओके, सो दिस वॉज द ईयर डायग्राम. सो नाउ आई हैव कम्प्लीटेड ईयर मॉडल एंड इन फ्रॉम नेक्स्ट क्लास ऑनवर्ड वी विल स्टार्ट नॉर्मलाइजेशन. सो नॉर्मलाइजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, वन मोर थिंग, प्लीज कंप्लीट योर ग्रुप्स, मुझे ग्रुप्स के नाम आप जल्दी से दीजिए. ओके, सो दैट आई विल असाइन द प्रोजेक्ट टू यू.